हाँ जी, आज हमने पढ़ना है कि हम अपनी पावर पॉइंट की फाइल में साउंड लगाना चाहते हैं अलहदा से, कि कोई फाइल आप अटैच करना चाहते हैं। तो उसके लिए क्या करना होगा, जिस स्लाइड पे आपने साउंड लगाना है उसको मुंतखब करेंगे। फिर कहाँ जाना है, इंसर्ट टैब में जाना है। ग्रुप कौन सा है, मीडिया का। यहाँ पे ये देखें, ये ऑडियो बना हुआ है, ऑडियो फ्रॉम माई पीसी। यहाँ से ऑडियो करेंगे। यहाँ पे देखिए, अगर कोई ऑडियो फाइल पड़ी हुई है तो ये म्यूजिक फाइल पे क्लिक करेंगे। ये एक फाइल पड़ी हुई है, इसको क्या कर देंगे, इंसर्ट कर देंगे। फ्लैश है, आप चेक कर लें। कौन से में पड़ी है, केड़ैया आगे स्पीकर। इसको आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ ठीक हो गया। कंट्रोल एस करें, इसको सेव करें, आप इसको प्ले करें। ठीक है, तो अब सबसे पहले अगर इस पे क्लिक करेंगे तो ये प्ले हो जाएगा। इधर क्लिक करेंगे तो जो एनिमेशन लगी हुई है वो चल पड़ेगी। तो हम इस पे क्लिक करते हैं। ये ठीक है, उसे स्टॉप करके फिर अगले ऑप्शन है वो आपके नेक्स्ट जो एनिमेशन लगाई हुई है वो आपकी चलती रहेंगी साथ साथ। क्लियर हो गया। आप यहाँ से भी लगा सकते हैं। अगर ऐसे नहीं है, आप कोई और लगाना चाहते हैं, नीचे आ जाएं सेकंड स्लाइड पे। कहाँ जाएंगे आप, मीडिया है। अच्छा, यहाँ पे ये देखें रिकॉर्डिंग ऑडियो। अगर आपने माइक लगाया हुआ है तो वो रिकॉर्डिंग माइक से भी आप, जिसको कमेंट्री बोलते हैं या ओवरहेड वॉइस बोलते हैं, कि आप वर्डिंग चल रहे हैं तो आप लाइव बताना चाह रहे हैं कि ये कंप्यूटर ऑपरेटर की क्लास है, वहाँ आपको वेलकम किया जा रहा है, ये इसमें कंप्यूटर के बारे में जो है, तो आप साथ साथ उसको वर्डिंग के साथ आप उसकी वॉइस रिकॉर्डिंग के साथ भी कर सकते हैं। क्लियर हो गया। यूजिंग साउंड इफेक्ट इन प्रेजेंटेशन, एसोसिएशन ऑफ एनिमेशन विद साउंड इफेक्ट। उसके बाद है ये कैसे हम लगा सकते हैं। ये यहाँ से हम साउंड इफेक्ट में कोई सी भी दे सकते हैं। आप इंसर्ट कर देते हैं, यहाँ से इंसर्ट कर सकते हैं। अच्छा, आप मल्टी भी दे सकते हैं। ये है, उसके अलावा कोई और लगाना चाहते हैं तो फिर वही रिपीट
ऑडियो, ये वीडियो है या ऑडियो? ठीक हो गया। अब इसे कंट्रोल एस करके सेव कर देंगे। ये क्यों कर रहे हैं कि हमने फ्लैश लगाई थी, उसमें वायरस था जिसकी वजह से वो फाइल को इन्फेक्टेड कर दिया, इस वजह से वो प्रॉब्लम कर रहा है। दोबारा लगाते हैं इस पर। कहाँ जाएंगे? इंसर्ट, और दूसरा फिर इंसर्ट, कंट्रोल एस कर देते हैं, F5 करते हैं, स्लाइड शो होगा। अब मैं यहाँ पे क्लिक नहीं करता, आगे आप जिस पे भी क्लिक करें। क्लियर हो गया बच्चे? इसी तरह वीडियो का है, कंट्रोल M करते हैं, क्या करते हैं? आगे आप क्या करते हैं, हम कहाँ जाएंगे? इंसर्ट में वीडियो की बजाय ऑडियो बजाय हम क्या करेंगे? वीडियो फ्रॉम माई पीसी। अब इधर पता नहीं कोई पड़ी हुई है फाइल या नहीं पड़ी हुई। यूएसबी में पड़ी हुई है। ये यहाँ आप लिख देते हैं कि क्या है ये, वीडियो फाइल। अच्छा, इस फ्रेम को आप अपनी मर्जी से बड़ा छोटा कर सकते हैं। कंट्रोल एस करते हैं, F5 करते हैं, फिर
ठीक है, जब तक इसके ऊपर आके क्लिक नहीं करेंगे तो ये प्ले नहीं होगी। क्लियर हो गया?